Assalamu alaikum dear students, I hope you are fine. In the previous lectures of biology class 2nd year, we discussed about the chemical coordination. It means the glands of human body which are endocrine glands, and we discussed about the endocrine glands of man and the hormones which are secreted from the endocrine glands. It means in the previous lectures we discussed about hormones which are secreted inside the human body and they have their specific functions, as we discussed in our previous lectures. So beta, according to SMART syllabus, we are going to start the next chapter of class 12 biology, that is the chapter number 19, which have the name of behavior. In this chapter beta, we are going to discuss about the behavior, about the types of behavior, that what is behavior and how many types of behavior have. So beta, according to the SMART syllabus of class 2nd year biology subject, according to that syllabus, SMART syllabus, we are going to discuss only about the social behavior. As look at here beta, what is, first of all you can define behavior, that what is behavior. Behavior beta means ki behavior kya hai. Ab koi bhi body, living body, chahe wo kya hai, एनिमल है चाहे वो प्लांट्स हैं, जब वो किसी भी स्टिमुलाई को कोई रिस्पांस शो करती है, इस रिस्पांस को हम क्या कहते हैं, इस रिस्पांस को हम बिहेवियर कहते हैं. फॉर एग्जांपल ह्यूमन बीइंग क्या करते हैं, लाफिंग करते हैं, किसी को हंसते हैं, ये भी क्या है, आपका एक बिहेवियर है. बिहेवियर मींस कि आप जितनी भी क्या कर रहे हैं, एक्टिविटी कर रहे हैं, ये तमाम के तमाम आपके बिहेवियर में शामिल होते हैं, बिहेवियर में आते हैं. इसी तरह अगर हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स आल्सो हैव सच टाइप ऑफ बिहेवियर. इट मींस कि ऐसे स्टिमुलाई जब वो प्लांट्स के ऊपर लगते हैं और उसकी वजह से प्लांट के अंदर चेंजेस आते हैं. कौन से चेंजेस, फॉर एग्जांपल एक हमारे पास प्लांट है जिसका फ्लावर क्लोज्ड होता है, जब इसके ऊपर सनलाइट लगती है तो वो क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है. अब ये किसने क्या शो कर लिया, ये इसने कोई रिस्पांस शो कर लिया, और रिस्पांस किस वजह से शो कर लिया, रिस्पांस शो कर लिया इस लाइट की वजह से, इस सन की वजह से. तो इट मींस वो सन क्या हुआ, वो सन, वो सूरज उसके लिए स्टिमुलस हुआ या स्टिमुलाई हुआ. इट मींस के बिहेवियर इज द, वी कैन डिफाइन बिहेवियर लाइक दैट, that behavior is the aggregation of responses to a certain stimuli. Aggregation means collectively responses ki jo collectively jo living body ke responses hote hain to a certain stimuli, these responses are collectively called what, behavior. You can define behavior like that. Aggregation of responses to
beta, look at here. What is behavior? Behavior means aggregation of responses to a certain stimuli. अब behavior क्या चीज है? What is behavior? You can define behavior like that. कि behavior is the aggregation of responses of any living organism to a stimuli. It means कि किसी भी living organism की जो responses होते हैं, aggregation of responses हैं, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम behavior कहते हैं. अब responses किसके थ्रू होते हैं? वो responses किस वजह से होते हैं? वो responses होते हैं बेटा किसी भी stimuli की वजह से. जैसे मैंने already बात की कि for example हमारे पास क्या है? एक flower है और इसके ऊपर जब क्या पड़ती है? Sunlight पड़ती है तो ये rays, ये flower क्या हो जाता है? Open हो जाता है. अब इसने जो response show किया ये किस वजह से था? ये इस सन की वजह से था, इस सूरज की वजह से था, जिसकी वजह से अब रिस्पांस जो इसने शो किया वो रिस्पांस क्या है? वो रिस्पांस बिहेवियर है कि ये उसके बिहेवियर में शामिल है. क्लियर बेटा? नाउ इन सिंपल वर्ड यू कैन डिफाइन बिहेवियर लाइक दैट बिहेवियर इज द एग्रीगेशन ऑफ रिस्पांसेस टू अ स्टिमुलाई. किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो रिस्पांसेस होते हैं उन तमाम रिस्पांसेस और वो रिस्पांसेस किस वजह से होते हैं? वो रिस्पांसेस होंगे किसी भी स्टिमुलाई की वजह से. तो हम ऐसे रिस्पांसेस के एग्रीगेशन ऑफ एग्रीगेशन को हम क्या कहेंगे? ऐसे एग्रीगेशन ऑफ रिस्पांसेस को हम बिहेवियर कहेंगे. क्लियर बेटा? नेक्स्ट बेटा वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ behavior. Basically beta, behavior are of three types. It means you can see here, number first type is the innate behavior. Innate behavior, and the second type is the learning behavior. Learning behavior, and the third one type is the social behavior. These are the types of behavior. Now, beta, we can define these three types of behavior in very simple words. Like, what is innate behavior? Innate behavior beta means कि such type of behavior which is present inside the living body by birth. It means कि innate behavior or such type of behavior, innate behavior वो behavior होते हैं जो कि किसी भी living organism के अंदर by birth present होते हैं. जब वो उनकी क्या होती है? पैदाइश होती है तो genetically उसके जो genes हैं
उसमें एक बिहेवियर शामिल होता है जो कि उसके पेरेंट्स से उनको मिला होता है। तो सच टाइप ऑफ बिहेवियर आर नोन एज सोशल बिहेवियर। इट मींस कि दीज बिहेवियर्स आर प्रेजेंट बाय बर्थ एन अ लिविंग ऑर्गेनिज्म एंड दीज आर प्रेजेंट जेनेटिकली एन अ लिविंग ऑर्गेनिज्म। इट मींस कि किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर वो बिहेवियर जो कि क्या होता है बाय बर्थ होता है। बाय बर्थ मींस कि जैसे ही वो पैदा होता है उसके अंदर उनके जीन्स में शामिल होता है एक बिहेवियर, जिस बिहेवियर को हम क्या कहेंगे, इननेट बिहेवियर कहेंगे। नेक्स्ट टाइप ऑफ बिहेवियर बेटा इज द लर्निंग बिहेवियर। व्हाट इज लर्निंग बिहेवियर? इट मींस कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इननेट बिहेवियर एंड लर्निंग बिहेवियर। लर्निंग बिहेवियर की बेटा अगर हम बात करें तो लर्निंग नाम से जाहिर है किसी चीज को सीखने, किसी चीज की सीखने को लर्निंग कहते हैं। अब ये जो बिहेवियर है ये हमारे पास आता है मॉडिफिकेशन एक्सपीरियंस के साथ। इट मींस कि इसको हम लिख सकते हैं, इसको हम डिफाइन कर सकते हैं मॉडिफाइड बाय एक्सपीरियंस। मॉडिफिकेशन विद एक्सपीरियंस। इट मींस के लर्निंग बिहेवियर वो बिहेवियर है जो कि मॉडिफाइड होता है एक्सपीरियंसेस के साथ। जैसे जैसे क्या करता है इंसान, लिविंग बॉडी उसकी क्या हो गई है, मतलब बर्थ हो गई है, उसके साथ साथ वो क्या हो रहा है, डेवलप हो रहा है, तो वो नई नई चीजें क्या करता है, सीखता है, और वो नई नई चीजें वो अपनी बिहेवियर में उनकी शामिल होती है। तो सच टाइप ऑफ थिंग्स which he learned from some experiences, these type of behavior are known as the learning behavior. Clear? The third one type of behavior beta is known as the social behavior. What is social behavior? What is social behavior बेटा? Social behavior means कि social behavior ऐसा behavior है जो कि किसी भी living organism के अंदर आता है जब वो society में रहता है, group form में, group की शक्ल में रहता है। जैसे अगर हम human being की बात करें तो human being भी क्या करते हैं, society में रहते हैं, एक society बनाई होती है, group बनाया होता है, और वो अपनी society में दूसरे लोगों की क्या के साथ क्या करते हैं, सोशल ताल्लुकात रखते हैं। इसी तरह अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स के अंदर भी बेटा क्या होता है, सोशल बिहेवियर होता है। इट मींस कि एनिमल्स भी क्या रहते हैं, ग्रुप फॉर्म में रहते हैं, ग्रुप्स की शक्ल में रहते हैं, सोसाइटी की शक्ल में रहते हैं। तो बेटा अकॉर्डिंग टू दिस स्मार्ट सिलेबस ऑफ क्लास सेकेंड ईयर वी ओनली focus must be on the only social behavior, क्योंकि आप लोग के स्मार्ट सिलेबस में शामिल है just social behavior, और innate behavior और learning behavior को हम मजीद डिस्कस नहीं करेंगे due to the your smart syllabus। सबसे पहले बेटा अगर हम सिर्फ बात करेंगे किस चीज की, social behavior की, कि social behavior क्या चीज है और ये इसके अंदर मजीद हम किन बातों और किन टाइप्स की बात करेंगे, तो वो हम अब सोशल बिहेवियर के ऊपर क्या करेंगे, फोकस करेंगे।
thing beta, one important thing that the study of behavior is called what? जब हम behavior को study करते हैं तो science का वो subject या science की वो branch जिसमें हम behavior को study करते हैं उस branch को हम कहते हैं ethology. Ethology is the branch of science which deals with the behavior of living organism. Clear? It means के science की वो branch जिसमें हम behavior के बारे में study करते हैं, living organism के behavior को study करते हैं, तो as इस branch को हम ethology कहते हैं. Clear? Next beta, we only focus on the social behavior. कि सोशल बिहेवियर हमारे पास क्या होता है. सोशल बिहेवियर बेटा बेसिकली उन ऑर्गेनिज्म में होता है जो कि किस फॉर्म में रहते हैं, जो कि ग्रुप फॉर्म में रहते हैं, आपस में इंटरेक्शन होती है. अब अगर हम इसको सिंपली क्या करें, इसको अगर हम सिंपली डिफाइन करें तो इट मींस कि सोशल बिहेवियर एनी interaction between this is called social behavior. मैंने क्या लिखा, लुक एट हियर बेटा, एनी इंटरेक्शन बिटवीन ऑर्गेनिज्म ऑफ द सेम स्पीशी. इट मींस के ऑर्गेनिज्म जब एक ग्रुप फॉर्म में रह रहे हैं और वो क्या है, उनके दरमियान में कोई इंटरेक्शन होती है, तो ऐसे इंटरेक्शन को हम क्या कहते हैं, ऐसे इंटरेक्शन को हम सोशल बिहेवियर कहते हैं. अब आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे पास बहुत सारे जो एनिमल्स हैं वो क्या रहते हैं, वो सोसाइटीज में रहते हैं, उन्होंने अपनी सोसाइटीज बनाई होती हैं, ग्रुप फॉर्म में वो रहते हैं. तो सबसे पहले बेटा अगर हम बात करें सोसाइटी की, तो सोसाइटी क्या होती है, हमारे पास सोसाइटी होती है ऑर्गेनिजम्स के ग्रुप को, और ये क्या होती है, ये स्टेबल एक ग्रुप होता है किस चीज का, ऑर्गेनिज्म का. ऑर्गेनिज्म्स का जो स्टेबल ग्रुप होता है उसको हम सोसाइटी कहते हैं. अब एनिमल्स किस वजह से आपस में सोसाइटी बनाते हैं, क्योंकि उनको क्या मिलते हैं, उनके फायदे होते हैं. मींस कि वो अच्छी तरह क्या कर सकते हैं, प्रोटेक्शन भी करते हैं, अगर किसी के ऊपर कोई हमला करना है, अटैक करना है, तो वो भी जब वो ग्रुप फॉर्म में होंगे तो आसानी के साथ वो क्या करेंगे, दूसरे एनिमल्स पर अटैक कर सकेंगे. एक बेटा हमारे पास वर्ड आता है सोसाइटी के साथ साथ, एक वर्ड आता है एग्रीगेशन. What is aggregation? What is the difference between society and aggregation? What is the difference between society and aggregation? Society is a stable group of organisms. It means कि जब society में organisms हैं, तो वो एक stable group form में रह रहे हैं. अगर क्या है, aggregation है. Aggregation जो है, ये हमारे पास क्या होता है? टेम्पररी होता है. टेम्पररी ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स इज नोन एज एग्रीगेशन.
आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम कोई चीज रख लेते हैं तो इसके ऊपर जो हाउस फ्लाई है वो क्या हो जाते हैं, बैठ जाते हैं, तो वो भी एक ग्रुप फॉर्म में बैठते हैं। लेकिन बेटा वो हमारे पास क्या है, वो हमारे पास एग्रीगेशन होती है, वो सोसाइटी नहीं होती। सोसाइटी बेसिकली हमारे पास उन ऑर्गेनिज्म में पाई जाती है, जैसे कि हमारे पास क्या है, हनी बीज हैं जो कि एक हाइव में रहती हैं और वो एक दूसरे के क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन रखते हैं। और वो इंटरेक्शन किस सूरत में होते हैं, वो इंटरेक्शन इस सूरत में होता है कि वो एक दूसरे का हेल्प करते हैं, एक दूसरे को रिस्पॉन्स देते हैं अच्छे तरीके से। तो बेटा अगर हम बात करें जो बेसिकली जो सोशल बिहेवियर है ये उन एनिमल्स में होता है जो सोसाइटी में रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम सोसाइटी की बात करें या सोशल एनिमल की बात करें कि जो हमारे पास सबसे ज्यादा क्या रहते हैं, सोशल में रहते हैं, सोशल बिहेवियर शो करते हैं, तो मोस्ट जो हमारे पास सोशल बिहेवियर शो करते हैं वो है सब एनिमल्स विच शो दी सोशल बिहेवियर लाइक हनीबीज, दीज आर दी ऑर्गेनिजम्स विच शो सोशल बिहेवियर। जो के क्या करते हैं, सोशल बिहेवियर में ज्यादातर क्या है, स्टडी हुआ है। हनी बीज के साथ साथ एंट्स में भी ये क्या है, ज्यादातर देखा गया है और स्टडी किया गया है। इसी तरह बेटा अगर हम टर्माइट्स की बात करें तो वो भी क्या है, सोशल बिहेवियर शो करने वाले एनिमल्स हैं जिनमें ज्यादातर क्या होती है, सोशलिटी होती है। इट मींस के वो मोस्ट सोशल बिहेवियर शो करने वाले क्या हैं, एनिमल्स हैं। इसके साथ अगर हम बात करें कि कुछ ऑर्गेनिजम्स हमारे पास ऐसे होते हैं जो कि इतनी ज्यादा सोशल बिहेवियर को क्या करते हैं, शो नहीं करते, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम ए सोशल एनिमल्स कहेंगे। ए सोशल एनिमल्स मींस कि सच टाइप ऑफ एनिमल्स विच कैन नॉट शो सोशल बिहेवियर, ए सोशल एनिमल्स। यहां पर भी सोशल बिहेवियर की जगह हम सोशल एनिमल्स लिखेंगे। और ए सोशल एनिमल्स बेटा हमारे पास कौन से होते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास मॉस्किटोस, मॉस्किटोस के साथ साथ हमारे पास वर्म्स की क्या होती है, पैकिंग होती है। पोलर बियर, सिंपली हम इसको पोलर बियर लिखेंगे कि पोलर बियर जो है वो हमारे पास सच टाइप ऑफ एनिमल है जो कि सोशलिटी इतनी ज्यादा शो नहीं करती। मतलब वो क्या होते हैं, एग्रीगेशन में तो रहते हैं मस्कुलर भी, लेकिन वो एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, इंटरेक्शन शो नहीं करते। इसी तरह बेटा अगर हम बात करें जो मोस्ट सोशल एनिमल्स हैं, जिस तरह हमने बात की हनी बीज, एंट्स और टर्माइट्स के अंदर क्या होता है, ये ज्यादातर बिहेवियर शो करता है, सोशल बिहेवियर। नेक्स्ट बेटा हम बात करेंगे कि व्हाई नेचर सेलेक्ट दी सोशल बिहेवियर। इट मींस मैंने क्या कहा, आई रिपीट द सेम सेंटेंस, कि सोशल बिहेवियर को नेचर ने क्यों सेलेक्ट किया। अब नेचर ने सोशल बिहेवियर को इस वजह से सेलेक्ट किया कि सोशल बिहेवियर के अंदर जो एनिमल्स रहते हैं उनको कुछ बेनिफिट्स होते हैं। इट मींस कि एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, इंटरैक्ट रहते हैं, और उन इंटरेक्शन की वजह से एक दूसरे को क्या पहुंचाते हैं,
एक दूसरे के लिए वो बेनिफिट्स पहुंचाते हैं। और इस क्वेश्चन का हम आंसर इस तरह कर सकते हैं, कौन से क्वेश्चन का, मैंने क्वेश्चन किया कि व्हाई नेचर सेलेक्ट द सोशल बिहेवियर, नेचर ने सोशल बिहेवियर को क्यों सेलेक्ट किया या इसके पीछे क्या रीजन है। तो सबसे पहले बेटा इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कि व्हाई नेचर सेलेक्ट द सोशल बिहेवियर। क्वेश्चन था बेटा व्हाई नेचर सेलेक्ट द सोशल बिहेवियर, कि नेचर ने सोशल बिहेवियर को क्यों सेलेक्ट किया। इस क्वेश्चन का आंसर बेटा ये हमारे पास है कि नंबर फर्स्ट पॉइंट इसका आ जाएगा कि जब एनिमल्स क्या करते हैं, सोसाइटी में रहते हैं, ग्रुप शिकल में रहते हैं, दूसरे के साथ इंटरेक्शन में रहते हैं, तो उनमें क्या होती है, दे शो मोर प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन वो क्या करते हैं एक दूसरे के, वो दिफा ज्यादा करते हैं, जिसकी वजह से नेचर ने इनको सेलेक्ट किया है। ये तो था बेटा फर्स्ट पॉइंट। नंबर सेकंड पॉइंट इन द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन व्हिच इज द मोर एफिशिएंट प्रेडेशन, मोर एफिशिएंट प्रेडेशन, इस बात का क्या मतलब है कि जब एनिमल्स एक सोसाइटी में रह रहे हैं तो वो क्या होगा, एक तो उनकी प्रोटेक्शन अच्छी तरह होगी, एक दूसरे की हिफाजत करेंगे, दूसरा वो मोर एफिशिएंट प्रेडेशन करेंगे। अगर किसी एनिमल के ऊपर क्या करना है, उन्होंने अटैक करना है, तो वो आसानी के साथ क्या करेंगे, अटैक कर सकेंगे। इसी को हम क्या कहते हैं, प्रेडेशन कहते हैं, कि उन ऑर्गेनिज्म में जो कि सोसाइटी में रहते हैं, उन ऑर्गेनिज्म में प्रेडेशन जो होती है वो ज्यादा एफिशिएंट होती है, अच्छी तरीके से होती है। दैट्स व्हाई द नेचर सेलेक्ट द सोशल बिहेवियर। एंड द थर्ड पॉइंट रिगार्डिंग दिस क्वेश्चन, व्हाट इज द थर्ड पॉइंट रिगार्डिंग दिस क्वेश्चन, कि दीज ऑर्गेनिजम्स व्हिच फॉर्म अ सोसाइटी व्हिच शो अ सोशल बिहेवियर, दीज एनिमल्स सेव एनर्जी, एनर्जी को क्या करते हैं, सेव करते हैं इन कोल्ड वेदर। ये ऑर्गेनिज्म आपस में जब रहते हैं तो एक दूसरे के साथ इतने करीब रहते हैं, जिसकी वजह से इनकी बॉडी क्या करती है, हीट प्रोड्यूस करती है, तो उनको किसी दूसरी एनर्जी की जरूरत नहीं होती, बल्कि वो क्या करते हैं, एनर्जी को सेव रखते हैं। कब, ड्यूरिंग द कोल्ड वेदर। दैट्स व्हाई द नेचर सेलेक्ट द सोशल बिहेवियर। एंड द फोर्थ पॉइंट बेटा रिगार्डिंग दिस क्वेश्चन इज द मेटिंग इज इजियर, मैटिंग एज इजियर, इट मीन्स के वो ऑर्गेनिजम्स जो के सोसाइटी में रहते हैं, उन ऑर्गेनिज्म में मैटिंग जो होती है एक दूसरे के साथ वो आसानी के साथ हो सकती है, अपना मैटिंग पार्टनर वो क्या कर सकता है, आसानी के साथ ढूंढ सकता है अपनी सोसाइटी के अंदर। मैटिंग जब ज्यादा होगी तो उसके नेचर क्या करेगा, नेचर उनको सेलेक्ट करेगा, उनकी एग्जिस्टेंस रहेगी, वो उनके स्पीशीज जो है वो एंडेंजर की तरफ या एक्सटेंशन की तरफ नहीं जाएगी। जब ये ऑर्गेनिज्म एक्सटेंशन की तरफ नहीं जाएंगे, एंडेंजर होने का खतरा नहीं होगा इनको,
तो ये क्या रहेंगे, इनकी एग्जिस्टेंस बाकी रहेगी कहां पे, इनसाइड द वर्ल्ड। और बेटा ये सारी इन सारी रीजंस के बेस पे क्या करता है, नेचर सेलेक्ट करता है सोशल बिहेवियर को। और हमने ईच एंड एवरी जो पॉइंट था किसके बेस पे, इस क्वेश्चन से रिलेटेड कि व्हाई नेचर सेलेक्ट द सोशल बिहेवियर, इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो हमारे पास आंसर थे, जो हमारे पास पॉइंट्स थे, वो ये थे इन फ्रंट ऑफ यू पीपल, और दैट्स व्हाई नेचर सेलेक्ट द सोशल बिहेवियर। क्लियर? नाउ बेटा वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट सम टाइप्स ऑफ सोशल बिहेवियर। सबसे पहले बेटा अगर हम सोशल बिहेवियर के अंदर बात करें, तो सोशल बिहेवियर जब एनिमल जो है वो एक सोसाइटी में रह रहे हैं, तो एक सोसाइटी में जब रहेंगे तो उनके अंदर कुछ क्या आते हैं, वो टाइप्स कौन से होंगे जो वो शो करेंगे, ऐसे कौन सी बिहेवियर वो शो करेंगे जब वो एक सोसाइटी में रह रहे हैं। तो सबसे पहले बेटा अगर हम बात करें कि सोशल बिहेवियर जो है वो शो करते हैं, सोशल बिहेवियर एनिमल्स शो करते हैं हॉस्टाइल, बिटवीन इंट्रा स्पेसिफिक। इस बात का क्या मतलब है, लुक इट हियर बेटा, वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द बिहेवियर, अबाउट द टाइप्स ऑफ सोशल बिहेवियर। हम बात कर रहे हैं वो टाइप्स की जो कि आते हैं सोशल बिहेवियर के अंदर, कि जब ऑर्गेनिज्म एक सोसाइटी में रह रहे हैं तो उस सोसाइटी में ऑर्गेनिजम्स क्या करेंगे, ऑर्गेनिजम्स कौन कौन से बिहेवियर शो करेंगे। सबसे फर्स्ट बेटा हमने पॉइंट लिखा कि हॉस्टाइल एंड फ्रेंडली इंटरेक्शन बिटवीन इंट्रा स्पेसिफिक ऑर्गेनिजम्स। इस बात का क्या मतलब है कि जितनी भी हमारे पास एनिमल्स रहते हैं एक सोसाइटी में, तो वो क्या करते हैं, वो एक दूसरे के साथ एक फ्रेंडली बिहेवियर शो करते हैं। और इसके अंदर एनिमल्स की क्या होती हैं, एनिमल्स के कैस्ट सिस्टम बने होते हैं, कैस्ट सिस्टम्स, कैस्ट सिस्टम्स बने होते हैं। इट मींस कैस्ट सिस्टम किसे कहते हैं कि हर एक जो मेंबर है ग्रुप का या सोसाइटी का, उसका क्या होता है, स्पेसिफिक फंक्शन होता है। सिंपली हम इसको ये कह सकते हैं कि एवरी मेंबर ऑफ द सोसाइटी हैव स्पेसिफिक रोल। हर एक जो मेंबर है सोसाइटी के अंदर जो रह रहा है, वो सोसाइटी क्या कर रही है, वो सोसाइटी का हर एक मेंबर का क्या है, अपना एक स्पेसिफिक रोल है, तभी तो वो सोसाइटी क्या है, वो सोसाइटी कायम होती है और वो एनिमल्स आपस में एक सोसाइटी में रह सकते हैं और एक दूसरे के साथ बेटा क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ फ्रेंडली एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं। They perform friendly activities with each other. For example, अगर हम इनकी बात करें तो ये ज्यादातर देखा गया है हनीबीज में, हनीबीज
और एंट्स में ये ज्यादातर क्या है, ये हॉस्टाइल एंड फ्रेंडली जो रिलेशनशिप है बिटवीन, या हॉस्टाइल एंड हेल्पफुल जो रिलेशनशिप है बिटवीन द ऑर्गेनिजम्स या बिटवीन द एनिमल्स विच आर प्रेजेंट या विच आर लिविंग इन साइड अ सोसाइटी, ये ज्यादातर देखा गया है हनी बीज और एंट्स के अंदर, जो कि क्या रहते हैं आपस में एक सोसाइटी के अंदर रहते हैं। तो हर एक, अगर हम एग्जांपल की बात करें हनी बीज की, तो हनी बीज एक हाइव में रहती है, एक छत्ते में रहती है, और उस छत्ते में हमारे पास उसके क्या होते हैं, क्वीन होती हैं, और उसके अंदर, उस छत्ते के अंदर स्टेराइल फीमेल भी होते हैं और ड्रोन्स भी होते हैं। तो हर एक जो स्टेराइल वर्कर हैं, जो स्टेराइल फीमेल होती हैं, उनका क्या काम होता है, वो वर्क करते हैं, उनका काम एज अ वर्कर होता है। तो इट मींस, और अगर हम बात करें किस चीज की, उसकी उनके फीमेल, उनके मेल की, तो उनके जो मेल होते हैं जिनको हम ड्रोन कहते हैं, उनका काम होता है क्या, उनका काम होता है कि वो जो फीमेल क्वीन है उनको क्या करती हैं, उनके एग्स को फर्टिलाइज करता है। और क्वीन क्या करती हैं, क्वीन सिर्फ अपनी जो हाइव है उसकी प्रोटेक्शन, और वो वहां पर रहती है। तो इट मींस, बात कहने का मकसद ये है कि जो सोसाइटी बनी हुई है हनी बीज की एक हाइव के ऊपर, वो सारी की सारी जो हनी बीज है, हर एक का स्पेसिफिक रोल होता है, जिसकी वजह से वो सोसाइटी क्या रहती है, जिसकी वजह से वो सोसाइटी कायम रहती है। इस टाइप ऑफ बिहेवियर को बेटा हम कहेंगे कि ये आता है हॉस्टाइल एंड फ्रेंडली या हॉस्टाइल एंड हेल्पफुल इंटरेक्शन बिटवीन द इंट्रा स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म। क्लियर। इसके साथ बेटा अगर हम नेक्स्ट बात करें कि सोशल बिहेवियर के अंदर और क्या चीज आ सकती है, सोशल बिहेवियर के बेटा जो एनिमल सोसाइटी में रहेंगे तो उनमें एक और बिहेवियर होगा जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम एग्रेशन कहते हैं। एग्रेशन, व्हाट इज एग्रेशन? अब बेटा कोई भी एनिमल जब क्या करता है, कोई भी एनिमल जब वो सोसाइटी में रह रहा है तो वो एक दूसरे के साथ क्या करेगा, एग्रेशन शो करेगा। एग्रेशन मींस गुस्सा शो करेगा। वो गुस्सा किसके लिए होगा, मतलब कि इसको हम सिंपली ये लिख सकते हैं कि बिहेवियर एक्टिविटीज, एग्रेशन इज दी बिहेवियरल एक्टिविटीज एक्टिविटीज एग्रेशन इज दी बिहेवियरल एक्टिविटी इंक्लूडिंग फिजिकल अटैक on other organism. Now we look at here, what is aggression? Aggressive behavior में हमारे पास आता है कि जब animals एक society में रह रहे हैं तो वो एक दूसरे को aggression भी show करेंगे, और उस aggression को हम क्या कहेंगे कि वो behavioral activities हैं, इंक्लूडिंग फिजिकल अटैक। किसी भी दूसरी एनिमल के ऊपर, किसी भी दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर वो क्या करेंगे, अटैक भी करेंगे, उनके साथ लड़ाई करेंगे, उनको गुस्सा शो करेंगे। अब बेटा जो ये एग्रेशन शो होगी, ये किस पर्पस के लिए होगी, ये फॉर फूड भी हो सकती है। ये लड़ाई जो आपस में एनिमल्स करते हैं जब वो एक सोसाइटी में रह रहे हैं, तो वो लड़ाई फूड के लिए भी हो सकती है। वो लड़ाई शेल्टर के लिए भी हो सकती है। शेल्टर मींस कि एक जगह को उन्होंने क्या करना है, पनागा लेना है, तो उसके लिए भी हो सकती है, और वाटर के लिए भी हो सकती है। तो ऐसे, या इसके साथ साथ और भी आ सकते हैं कि मैटिंग को क्या करते हैं, मैटिंग के लिए भी ये लड़ाई क्या हो सकती है, आ सकती है। एनिमल्स एक दूसरे को क्या करते हैं, एनिमल्स एक दूसरे को बिहेवियर शो करते हैं, और एक दूसरे के ऊपर एग्रेसिव बिहेवियर शो करते हैं, जिसको हम कहेंगे एग्रेशन। और ये उन एनिमल्स में आता है जो कि सोशल बिहेवियर शो करते हैं, जो कि सोसाइटी में रहते हैं, तो उसके अंदर एग्रेसिव बिहेवियर होता है। वो दूसरे एनिमल्स को क्या करते हैं,
गुस्सा शो करते हैं और वो एग्रेसिव बिहेवियर किस लिए होगा, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिखा है कि वो एग्रेसिव बिहेवियर, वो एग्रेशन फॉर फूड भी हो सकता है, वो एग्रेशन फॉर शेल्टर भी हो सकता है, वो एग्रेशन फॉर वाटर भी हो सकता है, और वही एग्रेशन फॉर मेटिंग, जो पार्टनर मिलना होता है, पार्टनर सिलेक्शन होती है, उनके लिए भी क्या हो सकती है, वो एग्रेसिव बिहेवियर होती है। और बेटा इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बिहेवियर है जिसको हम कहते हैं एग्नोस्टिक बिहेवियर, एग्नोस्टिक बेसिकली ये एग्नोस्टिक बिहेवियर एग्रेसिव बिहेवियर के अंदर आता है, एग्रेसिव बिहेवियर में इंक्लूड होता है। एग्नोस्टिक बिहेवियर किसे कहते हैं, एग्नोस्टिक बिहेवियर कहते हैं कि जब एनिमल्स एक दूसरे को ऐसे फिजिकल पोस्चर शो करते हैं, ऐसे थ्रेटन पोस्चर शो करते हैं जिसकी वजह से दूसरे ऑर्गेनिज्म क्या हो जाते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म डर जाते हैं और वो उस जगह से भाग जाते हैं, तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को, ऐसे बिहेवियर को हम कहेंगे एग्नोस्टिक बिहेवियर, कि वो ऐसे फिजिकल पोस्चर शो करेंगे कि जिस डरावनी पोस्चर शो करेंगे जिसकी वजह से एनिमल्स उस जगह, दूसरे एनिमल्स उस जगह से भाग जाएंगे, और वो उसी, और वो एग्नोस्टिक बिहेवियर किसी भी वजह से भी हो सकती है, फूड के लिए भी हो सकती है, मतलब फॉर एग्जाम्पल कि फूड एक जगह पर पड़ा है तो अगर उसके लिए बाकी एनिमल्स भी आते हैं तो वो एनिमल्स उनको छोड़ते नहीं है, बल्कि ऐसे बिहेवियर शो करते हैं ताकि वो उस फूड के पास ना आए और वो यहाँ से चले जाए। क्लियर। और बेटा इसके साथ साथ हमारे पास जो नेक्स्ट बिहेवियर है वो आती है किस चीज में, वो आता है सोशल बिहेवियर के अंदर, जिसको हम क्या कहते हैं, द नेक्स्ट टाइप ऑफ बिहेवियर, जिसको हम कहते हैं टेरिटोरियल बिहेवियर। टेरिटोरियल बिहेवियर ना बेटा, व्हाट इज टेरिटरी और व्हाट इज टेरिटोरियल बिहेवियर। टेरिटरी किसे कहते हैं, बेसिकली अगर हम टेरिटरी की बात करें कि व्हाट इज टेरिटरी, टेरिटरी किसे कहते हैं, टेरिटरी बेटा बेसिकली कहते हैं कि जो जगह किसी एनिमल्स ने क्या की होती है, घेरी होती है, अपने लिए सेलेक्ट की होती है, और उस जगह की वो क्या करता है, वो हिफाजत करता है, वो प्रोटेक्शन करता है दूसरे ऑर्गेनिज्म से, तो ऐसे जगह को, ऐसी प्लेस को हम टेरिटरी कहते हैं। इट मींस अगर हम टेरिटरी की भी डिफिनीशन लिखे तो एन एरिया डिफेंडेड बाय एन ऑर्गेनिज्म, एन एरिया डिफेंडेड बाय एन ऑर्गेनिज्म, एन एरिया डिफेंडेड बाय ऑर्गेनिज्म इज नोन एज टेरिटरी, वो जगह जो कि किसी भी एनिमल्स, किसी भी ऑर्गेनिज्म ने क्या की होती है, डिफेंड की होती है कि ये मेरी जगह है, ये मेरी एरिया, ये मेरा एरिया है, और उस जगह को हम टेरिटरी कहते हैं। इसकी सिंपल एग्जांपल ये है कि जो हम क्या कर लेते हैं, घर बनाते हैं, तो वो घर हमारी टेरिटरी होती है, उसकी हम क्या करते हैं, प्रोटेक्शन करते हैं, और उसमें कोई भी किसी बंदे को आने देते हैं और किसी बंदे को आने नहीं देते। ऐसे बिहेवियर बेटा हमारे पास क्या है, ऐसे बिहेवियर जो कि वो शो करते हैं टेरिटरी के लिए एनिमल्स, उन बिहेवियर्स को हम कहते हैं टेरिटोरियल बिहेवियर। और ये बिहेवियर बेटा स्टडी किया गया है स्पाइडर मंकी में, स्पाइडर मंकी में ये बिहेवियर स्टडी किया है, और वो क्या करते हैं, ग्रुप फॉर्म में रहते हैं, 10-15 to 20 एनिमल्स की ग्रुप वो क्या करते हैं, स्पाइडर मंकी जमा होते हैं, और उससे जो 2 to 8 तक एनिमल्स क्या होते हैं ग्रुप फॉर्म में, वो निकल जाते हैं और वो ग्रुप फॉर्म में रहते हैं और एक जगह पर फूड की सर्चिंग क्या करते हैं, अपनी ही टेरिटरी में,
अपनी ही एरिया में, और एरिया के लिए कोई दूसरा, उस प्लेस के लिए, उस टेरिटरी के लिए कोई दूसरा एनिमल को वो आने नहीं देते, उसको क्या करते हैं, उस जगह से भगाते हैं। सो बेटा नेक्स्ट इज दी बिहेवियर विच इज नोन एज डोमिनेंस हायरार्कीज। डोमिनेंस हायरार्कीज कैसे कहते हैं, डोमिनेंस हायरार्कीज इट मींस कि जब एनिमल्स एक ग्रुप में रह रहे हैं तो वहां पर एनिमल्स क्या करते हैं, सिंपली हम डोमिनेंस हायरार्कीज को लिखते हैं कि एनिमल्स आर कैरेक्टराइज्ड एंड देयर रिगार्डिंग देयर पैकिंग ऑर्डर्स, या हम इसको क्या कहते हैं, सिंपली ग्रुपिंग कहते हैं, ग्रुपिंग रिगार्डिंग देयर स्टेटस। जब एनिमल्स एक ग्रुप में रहते हैं, सोसाइटी में रहते हैं, तो हर एक एनिमल को क्या दी होती है, हर एक एनिमल का एक स्टेटस होता है, और उस स्टेटस में वो क्या होते हैं, डिवाइड हो गए होते हैं, ग्रुपिंग होती है, इसको हम डोमिनेंस हायरार्कीज कहते हैं। जो ज्यादा क्या होता है, पावरफुल होता है, वो पहले फॉर एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल जो है वो ज्यादातर हेंस में क्या किए हैं, स्टडी की गई है। जब हम मुर्गियों को क्या कर लेते हैं, खुराक डाल देते हैं, तो वो क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ, जब जितने उसमें क्या होते हैं ज्यादा अच्छे, मतलब जो पावरफुल होते हैं, वो सबसे पहले आते हैं और खुराक को खाते हैं, दूसरों को वो खुराक खाने नहीं देते। इसी तरह बेटा हमारे पास इस को हम क्या कहते हैं, और जो बाकी जो कम होते हैं, मतलब जो कम स्ट्रांग होते हैं, वो बाद में आके खुराक खाते हैं। तो इट मींस कि ये क्या है, ग्रुपिंग है ऑफ एनिमल्स की ऑन द बेसिस ऑफ देयर स्टेटस। इट मींस कि जिसकी स्टेटस अच्छी है वो पहले ग्रुप में होंगे और उसको हर एक चीज अच्छी तरह मिलेगी। जो एनिमल्स दूसरे ग्रुप में होंगे, मतलब उनकी स्टेटस ठीक नहीं है, तो उनकी क्या है, ग्रुपिंग, वो नेक्स्ट ग्रुप में शामिल होंगे। ये ग्रुपिंग किसके बेस पे होगी, ये ग्रुपिंग होगी ऑन द बेसिस ऑफ देयर स्टेटस। इट मींस कि जो एनिमल जितना ज्यादा स्ट्रांग है उतनी ही ज्यादा उसकी क्या होगी, स्टेटस अच्छी होगी, और वो ज्यादा क्या रहेगा, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट रहेगा। जो जितना फिट है उतना ही वो अच्छी तरह से सर्वाइव कर सकेगा। और इनकी क्या होती है, एनिमल्स की ग्रुपिंग होती है ऑन द बेसिस ऑफ देयर स्टेटस, और ये किस में होती है, डोमिनेंस हायरार्कीज में, जब एनिमल्स एक सोसाइटी के अंदर रह रहे होते हैं। द नेक्स्ट एंड लास्ट बिहेवियर ऑफ, ओके बेटा, द नेक्स्ट एंड लास्ट टाइप ऑफ सोशल बिहेवियर इज नोन एज द एल्ट्रोइस्टिक बिहेवियर। एल्ट्रोइस्टिक बिहेवियर, ये भी किसमें आता है, ये भी आता है सोशल बिहेवियर के अंदर। व्हाट इज बेटा एल्ट्रोइस्टिक बिहेवियर, एल्ट्रोइस्टिक बिहेवियर हम किसे कहते हैं, एल्ट्रोइस्टिक बिहेवियर बेटा हम उस बिहेवियर को कहते हैं कि कुछ एनिमल्स, सोसाइटी के कुछ एनिमल्स क्या होते हैं, ऐसे एनिमल्स होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो खुद को क्या कर लेते हैं, खुद को खतरे में डाल के दूसरों के क्या करते हैं, बलाई चाहते हैं और दूसरों को प्रोटेक्ट करते हैं। सच टाइप ऑफ बिहेवियर को हम कहेंगे कि उसके अंदर एल्ट्रोइस्टिक बिहेवियर है। फॉर एग्जांपल इसको हम शॉर्टली डिफाइन कर सकते हैं कि सर्टेन एनिमल्स स्पेंड देयर energy and also their time, their energy and time to protect other members
members are other organism. It means के कुछ ऐसे animal होते हैं जो के क्या करते हैं अपने आप को खतरे में डाल के दूसरे animals के क्या करते हैं दूसरे animals को protect करते हैं. और ये ज्यादातर हमारे पास ये study किया गया है honey bees में भी. और साथ साथ honey bees के साथ साथ ये जो female abigon ये मंकी है उसके अंदर भी ये स्टडी किया गया है. वो अपने पेरेंट्स को अपने चाइल्ड अपने चिल्ड्रन को क्या करते हैं प्रोटेक्ट करने के साथ साथ वो दूसरे की जो मेंबर की फैमिली के जो बच्चे होते हैं उनको भी वो क्या करते हैं प्रोटेक्ट करते हैं. तो ऐसे बिहेवियर को हम क्या कहते हैं ऐसे बिहेवियर को हम ऑल्ट्रुइस्टिक बिहेवियर कहते हैं. इसके एग्जाम्पल हम देखेंगे कि हनी बी हनी बीज में ये क्या है स्टडी किया गया. आप लोगों ने हमने पहले भी डिस्कस किया कि हनी बीज के अंदर जो हनी बीज के हाइव जो होती है उसमें हमारे पास एक क्वीन होती है कुछ स्टेराइल फीमेल होती है जो कि वर्कर का काम करती है. अब वो वर्कर जो है स्टेराइल वर्कर जो है वो तमाम की तमाम जो अपनी जिंदगी होती है स्टेराइल वर्कर ये किसमें होती है हनी बीज में. तो वो क्या करते हैं अपने आप को क्या कर लेती हैं अपनी पूरी जिंदगी को कुर्बान कर देती हैं जो उनके क्या होते हैं ब्रदर्स एंड सिस्टर्स होते हैं यानी के मेल और उनकी जो क्वीन होती है फीमेल उनकी क्या करते हैं प्रोटेक्शन करते हैं थ्रू आउट दी लाइफ और उनके लिए काम करते रहते हैं. तो सच टाइप ऑफ बिहेवियर को हम एल्ट्रोइस्टिक बिहेवियर कहते हैं. क्लियर बेटा दैट्स ऑल बेटा फ्रॉम दी बिहेवियर एंड सोशल बिहेवियर. I hope you people understand about the behavior and the social behavior. Inshallah beta, next lecture mein hum discuss karenge next chapter of the second year biology which is reproduction. To beta milenge next lecture ke saath tab tak ke liye ijazat dijiye Allah Hafiz.